गाइस आज हम करने जा रहे हैं फनी साउंड चैलेंज। ये एक फनी साउंड निकालेंगे और मैं भी निकालूंगा और फिर ये निकालेंगे और फिर मैं निकालूंगा। फिर आपने एंड पे डिसाइड करना है कि किसका साउंड आपको ज़्यादा फनी और ज़्यादा मज़े का लगा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ज़ैनब से। तो गाइस अब मेरी बारी यार, मैं करूँगा। तो गाइस आप बताएं आपको हम दोनों में से किसका साउंड ज्यादा मजे का लगा है, तो कमेंट जल्दी जल्दी कर दें।